हेलो। आप सभी लोगों को हमने पिछले वीडियो में ये बताया था कि आरआरबी एनटीपीसी की जो नई वैकेंसी आई है उसमें कितनी कितनी सैलरी मिलेगी। इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे कि पेपर पैटर्न क्या रहेगा सीबीटी 1 सीबीटी 2 में, और कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है उसमें सिलेबस क्या रहेगा और सिलेक्शन की प्रोसेस क्या रहेगी। इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वैकेंसी या किसी और चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए या कोई डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट्स में मेंशन कर दीजिएगा, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में उन सभी डाउट्स को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पेपर पैटर्न कैसा रहेगा, उसमें सिलेबस क्या रहेगा, सीबीटी 1 में कितने क्वेश्चन आएंगे, क्या नेगेटिव मार्किंग रहेगी, सीबीटी 2 में कितने क्वेश्चन आएंगे और पेपर का पैटर्न क्या है उस पर डिस्कस करेंगे। और फिर ये भी डिस्कस करेंगे कि कितने गुना लोगों का सिलेक्शन होगा और उस सिलेक्शन की प्रक्रिया क्या रहेगी, नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये एग्ज़ाम कितने चरणों में होगा और उसका कौन कौन सा पेपर कौन कौन सी पोस्ट के लिए है। सबसे पहले बात करें तो पहली स्टेज में है सीबीटी 1। सीबीटी 1 सभी के लिए कॉमन है। सभी पोस्ट जो इसमें ग्रेजुएट लेवल की जो पोस्टें हैं उन सभी पोस्ट में सीबीटी 1 और सीबीटी 2 सभी को देना पड़ेगा। फिर फ़र्क कहाँ आएगा, डिफरेंस आएगा यहाँ पे। जो स्किल बेस्ड टेस्ट और कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है, ये कुछ सिलेक्टेड पोस्ट है उन्हीं के लिए, उन्हीं को देना है। और इसमें जब आप क्वालिफाई कर जाओगे तो लास्ट में आपके होंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन। ठीक है, अब इसके बारे में आगे डिस्कस करते हैं कि इसमें सिलेबस क्या रहेगा सीबीटी 1 में और सीबीटी 1 में कितने कितने क्वेश्चंस आपके आएंगे। तो सबसे पहले यही पीडीएफ में देख लेते हैं कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं सीबीटी 1 के। ये स्टेज फर्स्ट सीबीटी 1 है, इसमें आपके क्वेश्चन रहेंगे नंबर ऑफ क्वेश्चन 100, और इनको सॉल्व करने के लिए आपको टाइम कितना मिलेगा, 90 मिनट्स। तो आपके पास सीबीटी 1 में 90 मिनट्स आपके पास क्वेश्चन सॉल्व करने के होंगे। सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और इसमें 3 पार्ट्स में ये डिवाइडेड है। जर्नल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चंस आएंगे, मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चंस आएंगे, और जर्नल इंटेलिजेंस बोल लो या रीजनिंग बोल लो, इसके 30 क्वेश्चंस रहेंगे। कोई ये फिक्स क्राइटेरिया नहीं है कि इसमें से 40 आएंगे, ऊपर नीचे 1-2 क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट ये एक रेफरेंस वैल्यू है कि लगभग इतने ही क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेंगे स्टेज फर्स्ट में। ठीक है, स्टेज फर्स्ट क्वालिफाइंग है। हर एक कैटेगरी के लिए 15 गुना जितनी सीट है जिस जिस पोस्ट में है उसके कितने गुना, 15 गुना लोगों को क्वालिफाई होंगे नेक्स्ट राउंड के लिए, स्टेज 2 के लिए। ये ध्यान रखिएगा। फॉर एग्जांपल जर्नल में अगर आपके पास 50 सीट है तो मल्टीपल ऑफ 50 15, जितने होंगे उतने इसमें आपको कॉल लेटर मिलेगा उतने लोगों को। अब आगे देखते हैं कि सिलेबस क्या रहेगा इस पोस्ट के लिए। हाँ, एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, सीबीटी 1 हो चाहे सीबीटी 2 हो, 1/3 नेगेटिव मार्किंग रहेगी। आपके सही क्वेश्चन को 1 नंबर मिलेगा, और अगर आप 3 गलत क्वेश्चन करोगे तो आपका 1 सही उत्तर कट जाएगा, यानी कि 1/3 की नेगेटिव मार्किंग आपकी इसकी रहेगी। तो काफ़ी टफ नेगेटिव मार्किंग है, तो ध्यान से करिएगा। अब बात करते हैं कि सिलेबस क्या रहेगा। मैथमेटिक्स में जो आपके लेवल 10th लेवल की जो सिलेबस है बेसिकली वही है। इसमें सभी टॉपिक अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो आपके 10th में आते हैं टॉपिक सारे वही आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। आप देखिए, नंबर सिस्टम, डेसिमल, फ्रैक्शन, एलसीएम, एचसीएफ, रेशियो, प्रोपोर्शन, परसेंटेज, मेंसुरेशन, टाइम वर्क, टाइम एंड डिस्टेंस, सिंपल इंटरेस्ट, प्रॉफिट, एलिमेंट्री अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, स्टैटिस्टिक्स, सारे ये 10th तक की जो मैथमेटिक्स है उसी के टॉपिक है। और रीजनिंग में जो सबसे पॉपुलर जो हम बार बार पढ़ते रहते हैं वही है एनालॉजी, कंप्लीशन ऑफ नंबर, अल्फ़ाबेट, सीरीज, कोडिंग, मैथमेटिकल ऑपरेशन, सिमिलरिटी, ब्लड रिलेशन, एनालिटिक्स, साइलोगिज्म, जंबलिंग, वेन डायग्राम, पजल, डेटा सफिशिएंसी, कंक्लूजन, स्टेटमेंट, कोर्स ऑफ एक्शन, डिसीजन मेकिंग, मैप, इंटरप्रिटेशन ऑफ ग्राफ। ये सारे वही हैं जो बार बार सभी एग्जामों में कॉमन रहते हैं। जर्नल अवेयरनेस की अगर हम बात करें तो जर्नल अवेयरनेस बोल लो या जीके बोल लो, एक ही बात है।
जीके में आपको पता ही है करंट अफेयर रहता है, तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आएंगे, उसमें करंट में जो जो चीज़ें रहती है वो सभी। करंट के अलावा क्या है, जियोग्राफी। जियोग्राफी के आपके पास जियोग्राफी के क्वेश्चन आएंगे, पॉलिटी के क्वेश्चन रहेंगे, हिस्ट्री हिस्ट्री के क्वेश्चन रहेंगे। हिस्ट्री के अलावा आपकी इकोनॉमी के क्वेश्चन रहेंगे उसमें। इसके अलावा कुछ प्रोग्राम्स रहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये देखिए, फेमस पर्सनैलिटी ऑफ इंडिया एंड वर्ल्ड, फ्लैगशिप प्रोग्राम, फ्लोरा फ्यूना ऑफ इंडिया, इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट एंड पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया, ये कुछ पॉइंट्स रहेंगे। अब रहेंगे मिनिमम यानी कि अगर इससे कम नंबर आते हैं तो चाहे सीटें खाली चली जाए, सरकार आपको क्वालिफाई नहीं मानेगी। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो जनरल कैटेगरी के लिए है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है, ओबीसी कैटेगरी के लिए, वो है 40%। ओबीसी क्रीमी लेयर के लिए है 30%। यानी कि इतना तो मिनिमम स्कोर आपको करना पड़ेगा क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन ये गारंटी नहीं है कि आपके अगर 41 आ गए तो आपके सिलेक्शन होगा। वो देखा जाएगा कि अगर 40 से ज़्यादा आने वाले लोग अगर 15 गुना से ज़्यादा हैं तो सिर्फ 15 गुना लोग ही लिए जाएंगे। लेकिन अगर 15 गुना चाहे कंप्लीट हो ना हो, और अगर सभी के 40 से कम आ रहे हैं तो सीटें खाली रख लेगी सरकार, भरेगी नहीं। ये चीज़ ध्यान रखना। SC ST के लिए अलग अलग है। SC के लिए भी 30% है नॉन क्रीमिलियर के जैसे, और ST कैटेगरी के लिए 25 क्वालिफाइंग मार्क्स है। ठीक है, ये CBT 1 और CBT 2 दोनों में कॉमन रहेगा नेक्स्ट राउंड के लिए जो कॉलिंग होगी आपकी। अब बात करते हैं सेकंड स्टेज के लिए। सेकंड स्टेज के लिए जैसा कि हमने पहले ही बात की थी, कि 15 टाइम्स जो आपके सीट्स हैं उनके वैकेंसी के 15 टाइम्स लोगों को कॉल किया जाएगा जो क्वालिफाई करते हैं। अब बात आती है कि इसमें कितने क्वेश्चंस आएंगे और टाइम आपको एग्ज़ाम में कितना मिलेगा। CBT 2 स्टेज सेकंड में आपके 120 क्वेश्चंस रहेंगे। टाइम ड्यूरेशन आपको यहाँ पे सेम मिलेगा, तो यानी कि आपको कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे। जिससे कि आपको स्टेज 1 में 100 क्वेश्चंस मिल रहे थे, सेम 90 मिनट में ही आपको यहाँ स्टेज 2 में क्या करने पड़ेंगे, 120 क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। तो ऑब्वियस बात है कि जनरल अवेयरनेस और मैथमेटिक्स और जनरल इंटेलिजेंस, इन सब के क्वेश्चन यहाँ पे बढ़ गए। यहाँ पे 50 क्वेश्चन हो गए, मैथ के हो गए 35 और रीजनिंग के भी 35। तो यानी कि कम समय में क्वेश्चंस आपको ज़्यादा करने पड़ेंगे। नेगेटिव मार्किंग अगेन वही जो उसमें थी, 1/3 की रहेगी। 1/3 की नेगेटिव मार्किंग का मतलब ये है कि आप नेगेटिव करना अफोर्ड नहीं करते हो, कम से कम नेगेटिव करने होंगे आपको अगर सिलेक्शन चाहिए। जैसा कि CBT क्वालिफाइंग था, ये क्वालिफाइंग ना होके ये सिलेक्शन के लिए है आपका। अगर पोस्ट कोड है फॉर एग्जांपल स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक मैनेजर्स की अगर बात करें तो उसके लिए आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, बाकियों के लिए वो नहीं होता है। कुछ का स्किल टेस्ट होगा, कुछ का टाइपिंग टेस्ट होगा। जो लोग स्टेज 2 में क्वालिफाई कर जाएंगे उनका ये टेस्ट होने के बाद सीधा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होगा, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे देंगे। बात करूं अगर स्टेज 2 की, तो कोई चेंज नहीं है, वही सिलेबस रहेगा जो आपका हमने स्टेज फर्स्ट में डिस्कस किया, चाहे वो मैथमेटिक्स हो, चाहे रीजनिंग हो, या फिर जनरल अवेयरनेस के सिलेबस की हम बात कर लें, वो सेम डिट्टो रहेगा। वही क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे, वही 40%, नॉन क्रीमिलियर के 30%, SC के 30%, ST के 30%, सेम डिट्टो वही रेंज रहेगी। नॉर्मलाइजेशन होगा स्टेज फर्स्ट में भी होगा, नॉर्मलाइजेशन स्टेज 2 में भी होगा। नॉर्मलाइजेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब बात आती है कि कुछ पोस्ट ऐसी है जिसमें स्किल टेस्ट और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होंगे आपके। तो स्टेज 2 में जब आप क्वालिफाई कर जाओगे तो जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया था, स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट की जो पोस्ट है उनके लिए 8 गुना कैंडिडेट को किसके लिए बुलाया जाएगा, CBAT के लिए, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए, जो लोग क्वालिफाई कर जाएंगे। और इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहेंगे जो आपको पास करने होंगे, वो रहेंगे मिनिमम जो टेस्ट स्कोर है, T स्कोर है, वो है 42 मार्क्स इन ईच टेस्ट बैटरी फॉर क्वालिफाइंग, सभी कैटेगरी के लिए इररिस्पेक्टिव कोई भी हो, इतने तो
कम से कम मिनिमम टी स्कोर आपको लेना पड़ेगा। ठीक है। अब बात आती है कि नेगेटिव मार्किंग कम कैसे की जाए। तो मैं एक बार एक वीडियो पीछे में भी ये जिक्र कर चुका हूँ कि जो आपको फॉर एग्जांपल आपको कोई क्वेश्चन आया आपके सामने, अगर आपको उस क्वेश्चन के चारों, ना तो वो क्वेश्चन समझ में आया और ना ही वो चारों ऑप्शन समझ में आए, तो ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट ना करें, क्योंकि इसमें सही होने के चांसेस 25% रहते हैं प्रोबेबिलिटी के हिसाब से, और गलत होने के चांसेस 75% रहते हैं। तो फिर करने कौन से क्वेश्चन है, उसका सिंपल सा है, देखो जो क्वेश्चन आता है वो तो करना ही है, उसमें कोई दो राय है नहीं। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें हम दो ऑप्शन में कंफ्यूज रहते हैं। दो ऑप्शन हमें पता होता है कि ये दो ऑप्शन इसके आंसर नहीं है, इन दोनों में से कोई है। उसमें आपको फिर इंटेलिजेंस गैस लगाना होता है, वो क्वेश्चन आपको करने हैं। सिंपल सी चीज़ है। बाकी एग्ज़ाम को बिना घबराए कॉन्फिडेंस के साथ दीजिए। ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जामिनेशन।